इट इज़ द एग्जाम्पल फॉर फॉलोइंग गिवन एक्टिविटीज यूजिंग पर्ट फाइंड आउट द क्रिटिकल पाथ अलॉन्ग विद द वेरियंस स्टैंडर्ड डेविएशन फॉर ईच एक्टिविटी ऑल्सो कैलकुलेट द टाइम फॉर कंप्लीशन फॉर 95% प्रॉबेबिलिटी एंड द टाइम वैल्यू इज गिवन इन डेज. नाउ द एक्टिविटीज हियर टोटल 12 एक्टिविटीज आर देयर 1 to 2, 2 to 3, 2 to 4, 2 to 5, देन 4 to 5, 4 to 6, 4 to 5 to 7, 6 to 7, देन 7 to 8, 7 to 9, 8 to 10 एंड 9 to 10. एंड द वैल्यूज ऑफ ऑप्टिमिस्टिक टाइम, मोस्ट लाइकली टाइम एंड पेसिमिस्टिक टाइम आर गिवन फॉर ऑल एक्टिविटीज. So first thing we need to do is to draw the network diagram for the same. So here this is the complete network diagram for this. First is the activity 1 to 2. So here is the network diagram. So here first activity is 1 to 2. So 1 to 2 is drawn simply from here. Then after that there is 2 to 3 and 2 to 4. So there are two activities from two number 2 to 3 and 2 to 4. After that there is activity number 3 to 5 from 3. Then 4 to 5 and 4 to 6. There are two activities from four number, there it is 4 to 6 and 4 to 5. Then there is 5 to 7 and 6 to 7. So both are combining at 7 number junction. So there is 5 to 7 number activity and 6 to 7 number activity. After that there is 7 to 8 and 7 to 9. Two activities coming from 7 number, that is 7 to 8 and 7 to 9. So from that there are two activities starting, and finally 8 to 10 and 9 to 10. These are the ending activity. So this is the tail event, head event, but this is the final one, and the starting from here 1 point and ending at here. And the time of the activity is considered as the estimated time, that is TE, and that is the estimated time. And we know the estimated time equation, which is equal to T estimated is equal to T optimistic time plus 4 times T most likely time plus T pessimistic time divided by 6. This is the equation of the estimated time, and we will find the estimated time for all activities using this table given over here. So the next step is to find out the time here. The time for completion of activity are probabilistic, so using given values of time we will find the estimated time to completion of the activities. So estimated time is given by this equation, and variance is given by this equation, that is variance is equal to TP minus TO divided by 6 whole square. TP is the, that is the pessimistic time, and this is the optimistic time. Optimistic time. Now for each given activity we can calculate the expected time value and variance as follows. Now the activities are written over here with the optimistic time, most likely time and pessimistic time, and we have to calculate the estimated time. So first we have to calculate the TE for the first,
So we will put the value of this optimistic time, most likely time and pessimistic time, these three values in the equation number this, and we will get the estimated time, which is equal to here we will get the answer as this. This is the answer for the estimated time for 1 to 2 activity, that is 2. We will put over here value, that is first, that is 1 plus 1.5 into 4, 4 into 1.5 into, that is plus, sorry, that is plus 5 divided by 6, this is 4. Okay, so we will get estimated time for the first activity 1 to 2. Similarly, we will put one by one all this value and calculate estimate time for all up to 9 to 10 activities. So these are the written values, so you can calculate them using this formula. Same way we will find variance for this. For variance, we have to take two values, that is pessimistic time and optimistic time, that is 5 and 1 for 1 to 2 activity. So we will put value over here, variance is equal to 5 pessimistic time minus optimistic time is 1 divided by 6 raised to, उसका स्क्वायर करना है, ठीक है, यानी कि 4/6 यानी कि 2/3 स्क्वायर, एंड दैट विल बी द वैल्यू ऑफ वेरियंस, एंड द आंसर फॉर फर्स्ट इज 0.44. अप टू टू डिजिट, थ्री डिजिट, यू कैन टेक द वैल्यू 3 or 4 डिजिट, हियर इट इज टेकन इन 2 डिजिट. सो वी विल फाइंड वेरियंस फॉर all is in the similar way. So these are the written values of variance. Now the next step is, we have to now, based on, there is a step number 3, now based on estimated time we calculate the earliest starting time and latest finish time for each activity to find out the critical path of project as shown below. Now this is the estimated time which is taken from the earlier table, that is TE for in duration for all the activities, and we have to find the earliest starting time. So the activity will be starting from the tail event and will be ending at head event, that is number 2. So here the duration of this activity is 2 for 1 to 2. So the starting time will be 0 and ending time will be, finish time will be 2. This duration is given in days, which means it will be completed in 2 days. And after completion of 2, there will be starting of 2 activities, that is 2 to 3 and 2 to 4. So what will happen? For 2 to 3, there is time duration is 2 days, and for 2 to 4, it is 3 days. So, this will be the earliest starting time for this activity 2 to 3, and this will be earliest starting time for this activity 2 to 4. So, there will be 2 and 2, but the ending time will be, or finish time will be, after adding 2 in this, which means 2 plus 2, yani ki 4 will be the finish time for this. So similarly, we can find the earliest starting time and earliest finish time. So for 1 to 2, first the earliest starting time will be 0, then for 2 to 3 and 2 to 4, it will be 2. After that, there will be start of 3 number will be starting after completion of
टू टू थ्री एक्टिविटी, यानी कि फर्स्ट देर विल बी 1 to 2, देन 2 to 3, एंड 2 will be completed आफ्टर 1 to 2. सो द टोटल ड्यूरेशन विल बी 2 + 2, विच मीन्स 4. सो दिस विल बी स्टार्टिंग एट 4 days. आफ्टर दैट देर विल बी 4 to 5 एंड 4 to 6. सो बिफोर द फोर्थ एक्टिविटी, फोर्थ इवेंट स्टार्ट, फोर्थ नंबर, थर्ड नंबर हैज़ टू कम्प्लीट, और विच नंबर हैज़ टू कम्प्लीट, हियर इट इज़ गिवन द बिफोर फोर्थ नंबर टू नंबर शुड कम्प्लीट, एंड फॉर टू नंबर टू कम्प्लीट वन नंबर शुड कम्प्लीट. सो हियर द सिक्वेंस फॉर दिस विल बी 1, 2, then 4 एंड आफ्टर 5. सो 1 to 2 ड्यूरेशन इज 2 days, then 2 to 4 the duration is 3 days. So 3 + 2 it will be the 5 days, and similarly there is 4 to 6, so there will be also 5 days time. Next is 5 to 7. So the 5 to 7 activity start. Before that we have to complete which activities, you can see. टू स्टार्ट, ये जो 5 to 7 एक्टिविटी स्टार्ट करने के लिए, सबसे पहले 5 नंबर की एक्टिविटी कहाँ पे कंप्लीट हो रही है, एक तो यहाँ पे कंप्लीट हो रही है 4 to 5 और 3 to 5. उसके पहले अभी जो 4th नंबर की एक्टिविटी है, यानी कि यहाँ पे जो अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम है वो कौन सा लेना है, कि ये जो एक्टिविटीज़ है यहाँ पे जो मैक्सिमम टाइम है वो कंसिडर करने के बाद ही लेना है, ठीक है. तो यहाँ पे जो 4th नंबर की है उसके लिए क्या होगा, यहाँ पे 4th नंबर के लिए 2 आगे आएगा, उसके लिए 2 को कंप्लीट होना पड़ेगा 4 को कंप्लीट करने के लिए, और 2 है उसको कंप्लीट करने के लिए 1 कंप्लीट करना पड़ेगा, यानी कि 1, 2, 4, 5 ऐसे सीक्वेंस आएगा, तभी ये 5th नंबर की एक्टिविटी स्टार्ट होगी. और जो दूसरा पाथ है वो कौन सा होगा, देर विल बी 1, 2 एंड 3, आफ्टर देर इज डायरेक्टली 3. सो 1, 2, 3 एंड 5. So here the time will be 8 days. So let us calculate how it comes. For 1 to 2 there is 2 days, for 2 to 3 it is 2, so it will be 2 + 2, that is 4, plus there is 3 to 5, that is 4 days, so 4 + 4 it will be 8 days. So this will be considered as this. एंड लेट अस टेक द सेकेंड पाथ. सेकेंड पाथ के लिए क्या होगा, 1 to 2, 1 to 2 विल बी 2 days, देन 2 to 4, 2 to 4 विल बी 3 days, एंड 4 to 5 विल बी 3 days. तो 3 + 3 = 6, 6 + 2 = 8. सो 5th नंबर विल बी स्टार्टिंग आफ्टर 8 days. नेक्स्ट वी हैव टू फाइंड फॉर 6 to 7 नंबर. So for 6 to 7 the activity will be starting at, first we have to complete the preceding activities, which means 6 के पहले कौन कौन सी एक्टिविटी कंप्लीट होनी चाहिए. 6 को स्टार्ट करने से पहले एक तो 4 to 6, और 4 को कंप्लीट होने के लिए 2 to 4 कंप्लीट होनी चाहिए, और 2 नंबर को कंप्लीट होने के लिए 1 to 2 कंप्लीट होनी चाहिए. यानी कि ये 6 नंबर की एक्टिविटी इवेंट स्टार्ट हो तो उससे पहले कौन कौन सी कंप्लीट होनी चाहिए, 1, 2, उसके बाद 4, उसके बाद 6, तभी 6 नंबर की स्टार्ट होगी, और 6 में से 7 नंबर स्टार्ट होगी. तो इसका अगर हमको टाइम फाइंड करना है अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम, तो आगे वाली ये एक्टिविटीज सारी ख़त्म होनी चाहिए तभी इसका अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम मिलेगा. तो 1 to 2 के लिए टाइम कितना है, 2 days, फिर 2 to 4 के लिए 3 days, और 4 to 6 के लिए 5 days. सो इन सब का सम करेंगे, सो 2 + 3 + 5, सो इट विल बी 10 days, ठीक है. सो दिस विल बी द अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम फॉर दिस. नेक्स्ट वी हैव टू कैलकुलेट फॉर 7 to 8 नंबर. सिमिलरली वी हैव टू फाइंड कि जो 7 नंबर की इवेंट है वो स्टार्ट करने के लिए जो आगे वाली इवेंट्स है वो कौन कौन सी पहले कंप्लीट होनी चाहिए. तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी कौन कौन सी, एक तो 6 to 7 है, और एक 5 to 7,
और यहाँ पे 4 to 5 भी कंप्लीट होनी चाहिए, या तो फिर 3 to 5, या फिर 6 के लिए 4 to 6, और 4 2 to 4, एंड 2 to 1 to 2। यानी कि कौन कौन से पाथ अवेलेबल है यहाँ पे, जो 1 to 2 वाला पाथ है वो अवेलेबल है 2 to 4, 4 to 5 और 5 to 7। सो 7 के लिए यहाँ पे सबसे पहला पाथ जो पॉसिबल है वो यहाँ पे लिखेंगे, दैट इज़ पॉसिबल पाथ इज 1 to 2, देन आफ्टर दैट देर इज 2 to 2, लेट अस राइट इन रिवर्स वे। सो 7, बिफोर दैट द 6 हैज़ टू कम्प्लीट, एंड फॉर कम्प्लीशन ऑफ द 6th नंबर वी हैव टू कम्प्लीट 4 to 6, सो इट विल बी 4 to 6। आफ्टर बिफोर दैट वी हैव टू कम्प्लीट 2 to 4 टू कम्प्लीट 4th नंबर, सो देर विल बी 2 नंबर, एंड फॉर देर विल बी 1 to 2, सो दिस विल बी द पाथ। सो 1 to 2 के लिए टाइम कितना है, 2 days, फिर 2 to 4 के लिए 3 days, और 4 to 6 के लिए 5 days, और 6 to 7 के लिए यहाँ पे 7 days है। तो इन सब का सम करेंगे, सो दैट विल बी 17। सो दिस विल बी द फर्स्ट आंसर पॉसिबल, और जो दूसरा जो यहाँ पे पॉसिबल होगा दूसरा पाथ, उसके लिए भी सेम आंसर मिलेगा। फिर भी 7 to 9 के लिए भी यहाँ पे 17 days मिलेगा। उसके बाद 8 के लिए फाइंड करना होगा पाथ, सो 8 के लिए भी सिमिलरली वैसे ही फाइंड होगा जैसे आगे फाइंड किया। 7 to 8 तक का जो टाइम है वो उसमें यहाँ पे जो हमने फाइंड किया उसके अंदर यहाँ पे 4 ऐड कर देंगे तो क्या होगा, दैट विल बी यानी कि 17 + 4, सो इट विल बी 21 days। सो दिस विल बी द आंसर, एंड फॉर दिस देर इज 7 to 9, द टाइम इज अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम इज 17 days, और उसका ड्यूरेशन कितना है 7.67। सो वी विल ऐड इन दैट एंड वी विल गेट द फाइनल आंसर एज 24.67। सो सिंपली अगर फाइंड करना हो तो जो प्रीवियस एक्टिविटी है उसका ड्यूरेशन उसके अंदर ऐड कर सकते हैं अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम के अंदर, तो हमको मिल जाएगा अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम। और अर्लीस्ट फिनिश टाइम फाइंड करना है तो जो भी ड्यूरेशन है उसको उसके अंदर ऐड करने देना है, यानी कि EST प्लस ये ड्यूरेशन, ड्यूरेशन ऐड करना है, EST प्लस ड्यूरेशन। तो यहाँ पे सबसे पहले आएगा 2, यहाँ पे 4, 5, 8, 8, 10। सिमिलरली वी हैव टू फाइंड द ऑल द अर्लीस्ट फिनिश टाइम, सो दीज आर द अर्लीस्ट फिनिश टाइम। नाउ वी हैव टू फाइंड द लेटेस्ट फिनिश टाइम। सो टू फाइंड द लेटेस्ट फिनिश टाइम व्हाट वी हैव टू डू, सबसे पहले जो 1 to 2 है उसके लिए जो लेटेस्ट फिनिश टाइम है वो तो 2 ही रहेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो लेटेस्ट फिनिश टाइम है वो कितना होगा कि ये जो है, ठीक है, जितना अर्ली फिनिश होगा उतना वो, जितना वो लेट फिनिश होगा उसको हमको फाइंड करना है, तो वो रिवर्स वे में फाइंड करना होगा, यानी कि मैक्सिमम टाइम में से जो अगले वाली इवेंट है उसका टाइम माइनस करके हमको पता चलेगा, यानी कि सबसे पहले जो एंड वाली इवेंट है उसका टाइम लेना होगा, यानी कि जो 10 नंबर की इवेंट है उसका मैक्सिमम टाइम यहाँ पे कितना है, 29.67 है। सो यहाँ पे 29.67 लिखा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखो कि ये जो 7 to 9 है, मतलब यहाँ पे 9 नंबर की एक्टिविटी है, सॉरी 9 नंबर की इवेंट है, उसके लिए ये लेटेस्ट फिनिश टाइम क्या होगा कि यहाँ पे जो टाइम है उसमें से 5 माइनस कर दो, यानी कि 24.67। उसके बाद यहाँ पे 8 नंबर है, तो 8 नंबर के लिए आप देख सकते हो कि ये वाली एक्टिविटी है, ठीक है। यहाँ पे 29 में से 2 माइनस करेंगे, सो इट विल बी 27.67। फिर आता है 7 नंबर। अभी 7 के लिए 2 एक्टिविटीज़ है, देर इज 7 to 8 एंड 7 to 9। उन दोनों में से जो माइनस करेंगे तो दोनों का आंसर क्या मिलेगा हमको, सेम मिलेगा, क्योंकि 10 27 में से 27.67 में से जो है वो हमको कितना माइनस करना होगा, यहाँ पे
जो आगे वाली इवेंट है, यानी कि यहाँ पे सॉरी यहाँ पे से ही माइनस करेंगे, जो भी 24.67 में से 7.67 माइनस करेंगे, सो यहाँ पे आंसर आएगा जो भी 17, दैट इज़ द मिनिमम टाइम, और वही होगा लेटेस्ट फिनिश टाइम। उसके बाद आगे जो आएगा दैट विल बी 4 to 6, और 4 to 6 के लिए क्या होगा, 10 में से हमको माइनस करना पड़ेगा लेटेस्ट फिनिश टाइम। सो सॉरी जो भी 6 नंबर की एक्टिविटी है, यानी कि 17 में से 7 माइनस करेंगे सो इट विल बी 10। फिर आगे कैलकुलेट करेंगे सो दिस विल बी 4 to 5, यानी कि 5 नंबर यहाँ पे 4th नंबर की एक्टिविटी यहाँ पे है, ठीक है। सो यहाँ पे सॉरी 4th नंबर की जो है सॉरी 6 नंबर की जो एक्टिविटी है 4 to 5 और 4 to 6 के लिए जो 6 नंबर की एक्टिविटी है उसमें से माइनस करेंगे, यानी कि 4 to 5 के लिए हमको 5 नंबर की एक्टिविटी फाइंड करनी होगी। सो यहाँ पे ये देखो 5 नंबर की यहाँ पे स्टार्ट हो रही है और यहाँ पे ये ख़त्म हो रही है, तो इसके लिए लेटेस्ट फिनिश टाइम है जो यहाँ पे जो होगा टाइम उसमें से माइनस करना होगा, यानी कि 17 माइनस 5, सो इट विल बी 12। आगे जो होगा दैट विल बी यहाँ पे भी 12 आएगा, उसके बाद जो यहाँ पे दो है 4 to 6 और 4 to 5, सो इन दोनों में से 12 माइनस 3 यानी कि 9 और 10 माइनस 5, सो इट विल बी 5। सो जो 5 है वो ही लेना है मिनिमम टाइम। उसके बाद 2 to 3 के लिए है, तो थर्ड नंबर की यहाँ पे है एक्टिविटी, सो यहाँ पे क्या होगा 12 माइनस 4, सो इट विल बी 8। फिर 1 to 2 यानी कि 2 नंबर यहाँ पे दो जगह पे है 2 2, सो इन दोनों में से 8 माइनस 2, सो 8 माइनस 2 विल बी 6 एंड 5 माइनस 3 विल बी 2। सो इन दोनों में से मिनिमम टाइम है वो होगा LFT, और LFT जो है उसके अंदर जो लेटेस्ट स्टार्टिंग टाइम है वो हमको फाइंड करना है, तो जो ड्यूरेशन है वो हमको माइनस कर देना है, यानी कि जो 2 में से ड्यूरेशन माइनस करेंगे दैट विल बी ये माइनस करेंगे तो यहाँ पे आंसर आएगा 0। सो ड्यूरेशन LFT माइनस ड्यूरेशन इज इक्वल टू LST, दैट इज़ द आवर लेटेस्ट स्टार्टिंग टाइम। सो वी विल यूज़ दिस इक्वेशन एंड फाइंड द लेटेस्ट स्टार्टिंग टाइम फॉर ऑल द activities. Similarly, we have to find the float. So the equation of float is float, or we can say total float, is equal to earliest starting time minus the latest starting जो late में से early है वो minus करना होगा. So the float will be latest स्टार्टिंग टाइम माइनस अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम इज इक्वल टू लेटेस्ट फिनिश टाइम माइनस अर्लीस्ट फिनिश टाइम। सो यानी कि LST में से EST माइनस करना है और LFT में से EFT माइनस करना है, कोई भी माइनस करो तो यहाँ पे सबसे पहले के लिए 0 आएगा, फिर आएगा 6 माइनस 2 यानी कि 4। सो सिमिलरली फ्लोट हम फाइंड करेंगे फॉर वेरियस एक्टिविटीज़। Now using this float we have to find the critical path passing through activities. So यहाँ पे जो critical path होगा, जो भी वहाँ पे जो table था, यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो float है वो 0 कौन कौन सी activity के लिए, एक 1 to 2, फिर 2 to 4, फिर यहाँ पे 4 to 6, 6 to 7, 7 to 9 और 9 to 10। सो यहाँ पे इन सबको कंबाइन करके हमको कौन क्या मिलेगा, हमारा क्रिटिकल पाथ। सो क्रिटिकल पाथ क्या बनेगा, 1 to 2, 2 to 4, 4 to 6, 6 to 7, 7 to 9 और 9 to 10, दिस विल बी द क्रिटिकल पाथ। और क्रिटिकल पाथ की जो ड्यूरेशन है उन सबको ऐड करेंगे तो हमारा क्रिटिकल पाथ का जो टोटल क्रिटिकल टाइम है वो यहाँ पे मिल जाएगा, इन सब का सम करेंगे सो हमारा जो क्रिटिकल टाइम है वो हमको मिल जाएगा। सो वही चीज़ यहाँ पे मेंशन की है, और यहाँ पे EST और LST मेंशन किया हुआ है, अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम और लेटेस्ट स्टार्टिंग टाइम।
ये दोनों यहाँ पे साइड साइड में मेंशन किए गए हैं, ठीक है। सो यहाँ पे उन दोनों का डिफरेंस है, देखो आप देख सकते हो कि EST में से LST माइनस करेंगे सो वो हमको मिल जाएगा फ्लोट, यहाँ पे फ्लोट ज़ीरो नहीं है, ठीक है। सो जो फ्लोट ज़ीरो है यानी कि ये जो ब्लू लाइन है आप देख सकते हो कि ये जो ब्लू लाइन वाला पाथ है वो हमारा क्रिटिकल पाथ है, और उन सब की ड्यूरेशन यहाँ पे ऐड करेंगे, ये सारी ड्यूरेशन ऐड करेंगे तो हमको क्रिटिकल पाथ का टाइम मिल जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पे जो क्रिटिकल पाथ है वो मिल जाएगा, और टोटल ड्यूरेशन हमको मिला 29.67 डेज। नाउ द स्टैंडर्ड डेविएशन इज़ कैलकुलेटेड फॉर द क्रिटिकल पाथ एक्टिविटीज़, और उसके लिए जो वेरिएंस था वो आगे वाले टेबल में से हमको लेना है, वेरिएंस की वैल्यू जो भी क्रिटिकल पाथ एक्टिविटीज़ है उनका ही वेरिएंस, और उन सब का सम करके स्क्वायर रूट करना है, तो उससे हमको मिल जाएगा सिग्मा स्टैंडर्ड डेविएशन। और जो 95% प्रोबेबिलिटी है उसके लिए जेड वैल्यू 1.65 है, वो जो टेबल है उसमें से मिलेगी जैसे लास्ट एग्जांपल में डिस्कस किया था। और जो जेड का इक्वेशन है दैट इज़ टी माइनस टी सी पी अपॉन सिग्मा, यहाँ पे जेड की वैल्यू नॉन है तो हमको यहाँ पे जो टी है एक्टिविटी का टाइम यहाँ पे हमको मिल जाएगा। सो जो टाइम है वो हमको फाइंड करना था, तो दिस इज़ द आंसर 32.17 डेज। सो दिस इज़ इट फॉर टुडेज़ लेक्चर, थैंक यू वेरी मच फॉर लिसनिंग मी।